कितनी भी खांसी ज़्यादा तेज़ हो रही है तो आप 1 चम्मच गैस पर गरम करें। जब खूब गरम हो जाए, चम्मच जब गरम हो जाए तो उसमें शहद डालें। शहद डालने के बाद काला नमक मिलाएं। फिर थोड़ी सी काली मिर्च मिलाएं और इसको धीरे धीरे चाटें इसको। यह आपकी खांसी की कफ सिरप बन चुकी है। इसको दिन में थोड़ा थोड़ा करके चाटें। खांसी कैसी भी है, काली खांसी है, खांसी जा नहीं रही है तो इस देसी नुस्खे एक बार आजमा के देखें। खांसी हमेशा के लिए आपकी ख़त्म हो जाएगी।